जी, तो बारिश के मौसम में हम निकले हैं बाहर एंजॉय करने के लिए। आए आपको भी एंजॉय करवाते हैं। ज़बरदस्त मौसम है आज, तो देखते हैं कैसी बारिश हो रही है, कैसा माहौल है। लेट्स सी, एंजॉय करें आप भी। जी, तो हम लोग आए हैं समंदर पर। आज जद्दा में बारिश होती रही है और उसके बाद वेदर काफ़ी ज़बरदस्त हो गया था, तो डिसाइड किया कि क्यों ना जो है वो आया जाए, जो है वो कॉर्निश पर आए आपके साथ भी यहाँ का व्यू शेयर करते हैं। एक बात तो आप जानते हैं कि जद्दा का कॉर्निश बहुत बड़ा है, तो हम यहाँ पे किसी भी एक ख़ास पॉइंट पे ही आ सकते हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन सा ऐसा पॉइंट है जहाँ पर आज हम आए हैं। आपके साथ वो पॉइंट शेयर करते हैं। लोग आए हैं समंदर पर और मौसम बहुत ज़बरदस्त है। हवा, ठंडी हवा चल रही है और काफ़ी सारे लोग भी आए हैं। तो आपको इंशाल्लाह ताला समंदर की जो है वो थोड़ी सी रौनक दिखाएंगे और होपफुली आप एंजॉय करेंगे समंदर की ये रौनक देख के। आइकॉनिक बिल्डिंग है ये जद्दा की और बहुत खूबसूरत है। रात के टाइम जो यहाँ का कलर होता है वो बहुत ज़बरदस्त होता है। बारिश के बाद मौसम में काफ़ी चेंज आया है और काफ़ी अच्छा लग रहा है यहाँ पर आके। काफ़ी लोग घरों से निकल आए हैं और आके यहाँ पर एंजॉय कर रहे हैं। तो आइए आप भी एंजॉय करें। दुनिया के जिस कोने में भी हैं, मेरी कोशिश है कि आप लोग जो है वो जद्दा की ब्यूटी को देखें और जिस तरह का मौसम या वेदर हम एंजॉय कर रहे हैं आप लोग भी करें। ये बेसिकली एक ब्रिज बना हुआ है जो रोड के बिल्कुल ऑपोजिट साइड से होता हुआ आपको बहुत सारे रोड्स क्रॉस कराता हुआ जो है वो समंदर की तरफ चला जाएगा। तो ये बहुत खूबसूरत ब्रिज बनाया है। दरमियान में उन्होंने यहाँ पर फाउंटेन लगा के, तो ये ब्रिज जो है ये बेसिकली जो है वो पेडेस्ट्रियन के लिए यानी पैदल चलने वालों के लिए है कि वो यहाँ से ट्रैफिक को बार बार क्रॉस करने या रोड को क्रॉस करने के बजाय सीधा जो है वो जा सकें।
खूबसूरत मंज़र है समंदर का, और अल्फ़ाबेट्स लिखे हुए हैं, अरबिक अल्फ़ाबेट्स मेरे पीछे, और ज़बरदस्त जगह है काफ़ी। मतलब आप लोग आ सकते हैं यहाँ पर, एंजॉय कर सकते हैं। और आज का वेदर तो वैसे ही बहुत ज़बरदस्त था, तो हम लोग उसे एंजॉय कर रहे हैं यहाँ पर आके। मौसम भी अच्छा है, आप बादल देखें, ये पोर्टल कार देख रहे हैं आप। बेसिकली अगर लाइक कोई एजिड पर्सन है, कोई एल्डर्ड पर्सन है, या कोई पेशेंट है, तो उसको लेकर जाने के लिए, उसकी मूवमेंट के लिए यहाँ पर इस्तेमाल होती है। उसके अलावा लोग कोई ज़्यादा नहीं आए हुए, हाँ आगे जाके काफ़ी सारे लोग मौजूद होंगे, क्योंकि वहाँ पर आके जो है वो वेव्स टकराती हैं, तो बड़ा एक खूबसूरत मंजर है। तो बाकी आपको दिखाते हैं समंदर का बाकी व्यूज़, देखिए, लेट्स एंजॉय करें। आज जद्दा का वेदर बहुत ही ज़बरदस्त है, और समंदर पर तो इसका मज़ा वैसे ही दुबाला हो गया। आप मेरे पीछे देख सकते हैं, बादल हैं, और बहुत ज़बरदस्त किस्म के बादल हैं। बारिश भी हुई है सुबह काफ़ी ज़्यादा, और उसके बाद वेदर में अच्छा खासा चेंज आया है। अभी गो के धूप है, लेकिन हवा बहुत ठंडी है। जब आप ख़ास तौर पर छाँव में खड़े होते हैं तो ठंडी हवा का एहसास बहुत ज़्यादा होता है। तो समंदर पर इस वक्त जो है वो काफ़ी जो है वो एन्जॉयमेंट के लिए अच्छा टाइम है। अगर आप लोग आएँ आप डेफिनेटली एंजॉय करेंगे। तो जद्दा में रहने वाले लोग के लिए ये एक बहुत ज़बरदस्त चीज़ होती है, बिकॉज़ जद्दा में रेयरली बारिश होती है और उसके बाद इतना अच्छा वेदर होता है। अब ये कंटिन्यू रहेगा वेदर काफ़ी दिनों के लिए, और काफ़ी ज़बरदस्त जो है वो मौसम रहेगा। आगे मैंने फोरकास्ट देखा है वेदर का, तो उसमें काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर जो है वो बिलो 30 है। तो बिलो 30 टेम्परेचर फॉर जेदावीज़ इट इज़ वन ऑफ द बेस्ट टेम्परेचर। हाँ, जब आप 20 से लेस जाते हैं तो फिर ठंडा का एहसास बहुत ज़्यादा होना शुरू हो जाता है। तो आज के वेदर को वाकई एंजॉय करना बनता है। आप लोग जो है वो मस्ट आएँ और आके यहाँ पे अपना अच्छा सा टाइम स्पेंड करें। ठीक है, इंशाल्लाह ताला फिर नेक्स्ट वीडियो में मुलाकात होगी। अंटिल देन, अल्लाह हाफिज़।